अस्सलामुअलैकुम, सबको मेरा सलाम। आपका भाई उमर भट्ट पी फॉर परदेश प्लेटफॉर्म परदेश किचन में आज आपके लिए लेके आया है जादुई ड्रिंक, जादू शरबत। स्मोक से, ख़तरनाक स्मोक से जो लोग परेशान हैं, बच्चे, बूढ़े, ज़्यादातर तो बच्चों को असर करता है। उनको नज़ला, ज़ुकाम, गला ख़राब, उनकी छाती बंद, बलगम, रेशा। छोटे बच्चों के लिए ज़्यादा परेशानी होती है। बड़े तो फिर भी बर्दाश्त कर जाते हैं, लेकिन छोटों के लिए ज़्यादा मसला है। तो आज आपका भाई लेके आया है ऐसी ड्रिंक, ऐसी रेमेडी, बहुत आसान तरीके से बने। और इसमें जो भी चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं वो ज़्यादातर तो आपके किचन में मौजूद हैं। अगर नहीं तो आप पंसारी की शॉप से बआसानी इनको ख़रीद सकते हैं। ये बहुत ही कम कास्ट में तैयार होता है। अगर नहीं होगी तो सिर्फ दो चीज़ें आपके किचन में नहीं होंगी। एक मलट्ठी, वो बहुत कम होती है, ठीक है, और दूसरी जिसको सुंड कहते हैं, और वो अदरक जो होता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, किचन में चलते हैं। तो मैंने ख़ुद बनाया है, इसको इस्तेमाल किया, मुझे काफ़ी फ़र्क पड़ गया, ठीक है। तो मैंने कहा चलिए आपसे भी शेयर करते हैं। तो ये देखिए क्या सूरत हाल है। ये हर किसी के शहर में, गांव में यही सूरत हाल है, ठीक है। तो मैंने कहा चलिए बनाते हैं, ख़ुद भी पीते हैं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते हैं। बहुत आसानी से बनने वाला ये ड्रिंक है, कहवा है, ठीक है। सबसे पहले 3 कप आपने पानी लेना है, 3 कप, क्योंकि पानी जलेगा भी तो बाद में ये 2 कप रह जाएगा, इसलिए आपने 3 कप पानी लेना है। पानी जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा उसके बाद आपने इसके अंदर 2 से 3 छोटे छोटे ये पीस होते हैं, सुंड इसको कहते हैं, ठीक है। बेसिक अगर ये ना हो तो आप अदरक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये है मलट्ठी, ये पंसारी की शॉप से इजीली मिल जाती है। छोटे छोटे ये 4 पीस हैं, ठीक है। और उसके बाद 6 से 7 अदद लौंग है, ठीक है। ये तो हर किसी के किचन में मौजूद है। उसके बाद 3 पीस लहसुन के, ठीक है। अगर आप दालचीनी का इस्तेमाल करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, नहीं तो स्किप करते हैं। तो ये है पुराना गुड़ थोड़ा सा, ये इसलिए डाला है ताकि बच्चे भी इजीली पी सके। और सिर्फ 1 चुटकी इसमें हल्दी का इस्तेमाल किया, सिर्फ 1 चुटकी, ज़्यादा नहीं, ठीक है। हल्दी तो बहुत बेस्ट है ना, इसलिए ये हर खाने में इस्तेमाल होती है। अब मैं इसको अच्छे तरीके से पकाऊंगा, इतना पकाऊंगा एक तो इसका कलर जो निकल आए, अच्छा इसका कलर हो जाएगा, ताकि बाद में देखने में भी अच्छी लगे। नहीं तो आपके जो छोटे बच्चे होंगे वो तो बिल्कुल भी नहीं पियेंगे। एक मैंने इसमें गुड़ का इस्तेमाल किया है, ठीक है। और दूसरा इसमें मैं शहद का इस्तेमाल करूँगा, वो बाद में इस्तेमाल करनी है, पहले नहीं इस्तेमाल करना, ठीक है। तो वो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ। पहले तो इसको मैं अच्छे तरीके से काढ़ूँगा ना, बॉयल करूँगा, ताकि ये जो इसके अंदर मैंने चीज़ें डाली हैं इनका जो असर होता है ना, रस, वो पानी के अंदर चला जाए, ठीक है। तो तभी जो हो ना आपको फ़ायदा होगा। बहुत मज़ेदार है। जब आपका ऐसा कलर आ जाए तो सिर्फ 6 से 7 दाने आपने इसमें चाय पत्ती का डाल देना है, ठीक है। चाय पत्ती के 6 से 7 दाने डालने हैं, ज़्यादा नहीं डालनी। हमने चाय नहीं बनानी, सिर्फ इसके कलर को बेहतर से बेहतरीन करने के लिए, ठीक है। फिर इसको मैं अच्छे तरीके से हिलाऊंगा। आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो मैंने इसमें चीज़ें डाली हैं इसका रस इसके अंदर चला गया है, और किस पॉइंट पे आके, किस मौके पे आके आपने आग को बंद करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। टेंशन नहीं लेनी, परेशान बिल्कुल भी नहीं होना, मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए
जब आपकी ये जो चीज़ें होंगी फूलना शुरू हो जाएंगी ना, बड़ा बड़ा इनका साइज़ हो जाएगा, इससे ये पता चलता है कि जो इसका रस है, इसके अंदर जो भी ताकत है वो पानी के अंदर चली गई है। ठीक है, इसलिए ये पानी से अब वो फूल गई हैं। थोड़ी देर मैं इसको और पकाऊंगा। पकाने के बाद इसको मैं ठंडा करके 2 कप में डाल लूँगा, क्योंकि 3 कप पानी डाला था, 1 कप जल गया, तो अब बाकी बचे 2 कप। ठीक है, तो ये ले जी, माशाल्लाह कलर चेक करें, कोई इसमें ऐसी चीज़ नहीं डाली। इसको मैंने ग्लास में डालने के बाद अब इसमें मैं शहद का इस्तेमाल करूँगा। शहद आपने अच्छे वाली लेनी है। ज़्यादातर मार्केटों में चीनी को मिक्स करके ना, चीनी को गर्म करके और कलर डाल के पैकिंग में आई होती है, लेकिन आपने अच्छी शहद इस्तेमाल करनी है, बिल्कुल थोड़ी सी, क्योंकि हमने पहले इसमें गुड़ का भी इस्तेमाल किया है। तो मैं अब आपको ये पी के भी दिखाऊंगा। ये नहीं कि सिर्फ मैं वीडियो बनाता हूँ, नहीं, मैं ख़ुद भी इस्तेमाल करता हूँ, क्योंकि आपको मेरी आवाज़ से भी पता चल रहा होगा कि मुझे भी थोड़ा सा ज़ुकाम है। तो लेकिन फिर भी मैंने कहा 2-3 दिन हो गए हैं, तो आज एक वीडियो बना लेते हैं। तो ये बहुत बेहतरीन है, बेहतर से बेहतरीन है। ठीक है, जो हम डॉक्टरों के पास भागते हैं ना, ये नहीं जाना पड़ेगा आपको। यकीन करें, मैंने बनाया है, बहुत मज़ा आया। तो ये नहीं कि ये सिर्फ सर्दी में इस्तेमाल होता है, नहीं, ये आम रूटीन में भी आप 1 कप डेली का भी अगर पी ले तो ये बेस्ट होता है। ठीक है, तो नए आने वाले भाई बहनों से मेरी रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को आपने शेयर लाजमी करना है। ठीक है, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, बेल आइकन पर प्रेस करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दुआओं में याद रखिए। अब आपको मिलता हूं नेक्स्ट अच्छी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।